हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल और मेरा नाम है रशिका। सर्दी जुकाम बच्चों में एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होती है। आप देखोगे जो छोटे बच्चे होते हैं यानी 1-2 साल के जो बच्चे होते हैं उनमें सर्दी जुकाम जो है वो लगा ही रहता है। जब भी मौसम चेंज होता है या बहुत तेज़ ठंडी पड़ती है या बहुत बारिश होती है तो बच्चों को सर्दी जुकाम हो जाता है। तो इससे बिल्कुल भी परेशान होने की हमें ज़रूरत नहीं है, ना ही डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है। क्योंकि कई पेरेंट्स कई बार घबरा जाते हैं और बहुत तेज़ बच्चों को सर्दी हो जाती है तो उनको लगता है कि हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। लेकिन अगर बच्चों को सर्दी हो गई है तो बहुत सारे ऐसे उपाय हैं, घरेलू उपाय हैं जिनकी हेल्प से हम बच्चों की सर्दी और खांसी को घर में ही ठीक कर सकते हैं। ये जो विंटर केयर सीरीज़ है इसमें मैंने कई वीडियोस ऐसे अपलोड किए हैं जिससे बच्चों को हम ठंड से बचा सकते हैं और सर्दी खांसी को घर में ट्रीट कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने एक घुट्टी का वीडियो अपलोड किया था कि बच्चों को हमें घुट्टी ज़रूर देनी चाहिए। वो बच्चों की इम्यूनिटी को बूस्टअप करने के लिए और बच्चों को सर्दी जुकाम ठंड से बचाने के लिए बहुत हेल्पफुल है। तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वहाँ से आप देख सकते हो। उसके साथ साथ एक और वीडियो मैंने बनाया है सरसों के तेल का यानी मस्टर्ड ऑयल थेरेपी। वो बच्चों को ज़रूर अप्लाई कीजिए अगर आपके बच्चे को सर्दी हो गई है तो वो बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। जब भी मेरे बेटे को सर्दी और जुकाम होता है तो मैं हमेशा वो सरसों का तेल बना के उसको लगाती हूँ। तो आप देखोगे 1-2 दिन में ही बहुत अच्छे रिजल्ट हमें मिलते हैं। तो इसी तरह की आज भी एक रेमेडी मैं आपके साथ लेकर आई हूँ। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स को और फ्रेंड्स को शेयर करिए जिससे उन्हें भी हेल्प मिल सके। और लाइक ज़रूर करिएगा और जो भी आपके कमेंट्स हैं या फिर जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप ज़रूर लिखकर मुझसे पूछ सकते हो। तो इसी तरह की आज भी एक रेमेडी मैं आपके साथ लेकर आई हूँ, वो है जायफल। जायफल बहुत ही अच्छा होता है बच्चों के सर्दी जुकाम के लिए क्योंकि उसकी तासीर गर्म होती है और बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है। बेसिकली हमारे यहाँ मसालों में जायफल यूज़ किया जाता है और किसी भी किराने की शॉप में आपको जायफल इजीली मिल जाएगा, तो वहाँ से आप ले सकते हो। और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। जायफल बच्चों के अगर बच्चों को लूज मोशन या दस्त हो रहे हैं तो भी आप थोड़ा सा जायफल दे सकते हो। बच्चों को सर्दी या जुकाम हो गया है तो भी जायफल बहुत अच्छा होता है। या फिर जायफल देने से बच्चों को नींद बहुत अच्छी आती है। तो बहुत सारे फ़ायदे हैं जायफल के। तो आज इस वीडियो में अपन देखेंगे कि हमें जायफल बच्चों को कैसे देना है और किस क्वांटिटी में देना है। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी आप जायफल दो तो अगर बहुत ज़्यादा सर्दी है बच्चे को तो आप दिन में 2 बार दे सकते हो, मॉर्निंग के टाइम में और रात के समय। अगर आप बच्चों को जायफल देते हो तो उससे बच्चों को नींद बहुत अच्छी आती है और अगर बच्चे को अच्छे से नींद आएगी तो उसको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तो जायफल आप 2 बार दे सकते हो अगर बहुत तेज़ सर्दी है, और अगर कम सर्दी है तो बच्चों को 1 बार आप जायफल दे सकते हो। अब आइए देखते हैं कि हमें जायफल कैसे बनाना है और बच्चों को हमें कितनी क्वांटिटी में जायफल देना है। तो जायफल का पेस्ट बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक पटा। तो यहाँ पे मैंने एक पत्थर का पटा लिया है। आपके पास अगर कोई सिल हो वो भी आप ले सकते हो, लेकिन ये जो हमारा पत्थर है वो बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, यानी आप उसको धो के बिल्कुल साफ़ कर लीजिए, उसके बाद ही इसको आप यूज़ करिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ लिया है दूध। तो जो भी बच्चे को आप दूध देते हो पीने के लिए वही दूध आप यूज़ करिए, या इसकी जगह आप पानी का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं हमेशा दूध का यूज़ करती हूँ इसीलिए मैंने यहाँ पे दूध लिया है। और उसके बाद मैंने लिया है एक जायफल। जायफल आपको बहुत ही ईजिली किसी भी किराने की दुकान में मिल जाएगा। तो आइए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा दूध डालेंगे और जायफल को हम घिसना स्टार्ट करेंगे। बहुत थोड़ा सा जायफल हमें बच्चे को देना है। इस तरह से आप जायफल को घिस के उसका पेस्ट बनाइए। तो ये देखिए हमारा जायफल का पेस्ट तैयार है। अब इस जायफल को हम धो के फिर से रीयूज़ कर सकते हैं। इस पेस्ट को हम एक स्पून में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आपको 0.5 ml जायफल की ही मात्रा बच्चे को देनी है।
यानी लगभग इतना जायफल आपको देना है बेबी को एक बार दिन में, या अगर बहुत ज़्यादा सर्दी है तो आप 2 बार भी दे सकते हो। और ये जो जायफल का पेस्ट है उसको हम मिला देंगे इस दूध में, या जो भी दूध आप बच्चे को देते हो उसमें आप मिला दीजिए और इस तरह घोल के फिर आप बच्चे को पिला सकते हो।